हे गाइस, ट्रैवल इंटू चैनल आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी इनेबल कर दीजिए। इससे ये होगा कि जो भी लेटेस्ट वीडियो में डालूंगा सबसे पहले आपको मिल पाएगी और आप इन वीडियो को मजा ले पाएंगे। तो गाइस, मैं लेके आया हूँ आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉय और ये है न्यू बॉर्न बेबीज़ के लिए, जो कि काफ़ी ज़्यादा व्यूअर डिमांड कर रहे थे कि न्यू बॉर्न बेबी के टॉय दिखाइए। तो ये मैं आपके लिए आया हूँ बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉय और जिसे आप प्यार से चू चू टॉय बोल सकते हैं। तो गाइस, ये जो चू चू टॉय है, जैसे कि यहाँ पे साफ मेंशन किया गया है, यहाँ लिखा हुआ है चू चू टॉयज और इसमें जो गाइस आते हैं 12 पीसेस, लेकिन आपको 2 पीसेस फ्री इसके अंदर मिल रहा है। तो टोटल आपको मिलते हैं 14 पीसेस का सेट, जो कि है एनिमल्स का। तो इसमें सारे अलग तरह के एनिमल्स हैं। तो अभी खोल के हम देखेंगे कि कौन कौन से एनिमल आपको इसमें मिलते हैं। और पीछे देख लेते हैं, ये पीछे दिया हुआ है इनके स्टोर का नेम, जो कि है स्टोरियो। डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक दे दूंगा, आप इनके स्टोर पे विजिट करिए और इस टाइप के चूचू टॉय और बहुत ही शानदार टॉय आप वहां से परचेज कर सकते हैं। और ये इनका जो स्टोर है गाइज वो है अमेजोन पे, तो आपको वहां से ये मिल जाएगा। ठीक है, इसमें गाइज ये बाथिंग टॉयज भी हैं, आप इसे बाथिंग टॉयज भी बोल सकते हैं। जैसे कि छोटे न्यू बॉर्न बेबी को हम बात करवाते हैं तो उनको जब वो रोने लगते हैं तो उनको खुश करने के लिए हमें इस टाइप के टॉय की जरूरत पड़ती है। तो आप ये अमेजोन से परचेस कर सकते हैं। तो जल्दी से करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग एंड टेस्टिंग। करेंगे हम ओपन पहले यहाँ से और निकालते हैं अपने चू चू टॉय को। तो गाइज, ये है हमारा फ्रॉग, प्यारा सा ग्रीन कलर का। वाओ नाइस, रबर मटेरियल का ये बनाया हुआ है और काफ़ी अच्छा रबर इसमें यूज़ किया हुआ है, तो जो कि हार्मफुल बिल्कुल भी नहीं है बच्चों के लिए। तो बच्चे इसको मुंह में भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आने वाली। ठीक है, तो इस टाइप का चू चू टॉय है। चलिए अब देखते हैं दूसरा क्या है। तो ये है हमारा मंकी। वाओ, तो ये हमारा मंकी जो है ब्लू कलर का और इसके पीछे भी चू चू की आवाज़ आ रही है। नाइस। अब है हमारी डक। तो गाइस, डक बच्चों को बहुत पसंद होती है। जब वो नहा रहे होते हैं तो डक उन्हें बहुत प्यारी लगती है। तो ये उनके बाथ टब में आप डाल दीजिए और फिर देखिए कितना मज़ा आने वाला है। तो बच्चे कितना खुश हो जाएंगे। क्वैक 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 क्वैक। वाओ नाइस। अब है ये क्या है, ये है हमारा पप्पी, छोटा सा प्यारा सा पप्पी। वाओ, इसकी नाइस चू चू साउंड इसका बहुत प्यारा और काफ़ी ज़्यादा छोटे बच्चों को ये पसंद आता है। और ये क्या है, वो ये तो क्रोकोडाइल है। नाइस। तो गाइस, ये आ गया हमारे पास क्रोकोडाइल। वाओ, पिंक कलर का क्रोकोडाइल। नाइस, इसको रखते हैं साइड में। ये क्या है, ये हमारा है बियर, टेडी बियर आप इसे बोल सकते हैं, लेकिन वैसे तो हम एनिमल में हैं ये, तो इसका नाम है बियर, यानी कि भालू। वाओ, वो नाइस, तो काफ़ी अच्छा और काफ़ी सॉफ्ट है। और क्या है, ये है हमारे पास पेंगुइन। पेंगुइन नाइस, ये हमारा पेंगुइन, इसे भी रखते हैं यहाँ पे। और ये क्या है, ये हमारा प्यारा सा ब्लू एलिफेंट। वाओ, कितना सॉफ्ट है ये। नाइस। ये क्या है, ये येलो कलर की हमारी हैन है, जिसे कि हम मुर्गी बोलेंगे। ये हमारी हैन। नाइस। और क्या है, ये है राइनोसोरस। वाओ, ये ग्रे कलर का है, बहुत प्यारा, बहुत सॉफ्ट है एकदम, बहुत प्यारा लग रहा है। ये है हमारा रैबिट। वाओ, प्यारा सा रैबिट। ये है प्यारा रैबिट। और ये क्या है, किटी। ओ माय गॉड, प्यारी सी किटी। देखिए, इसका चू चू आवाज भी कर रहा है। बहुत ही प्यारी सी किटी, क्यूट सी किटी। और ये क्या है, फेस। वाओ, ये फेस तो बहुत क्यूट सी लग रही है, छोटे बच्चों को तो बहुत प्यारी लगती है ऐसी। वाओ नाइस, ऐसी फिश तो मुझे जरूर चाहिए। वाओ। और ये है ये है हमारा पिंक कलर का हॉर्स, छोटा सा प्यारा सा क्यूट सा। वो
तो गाइस आई होप आपको वीडियो पसंद आया हो। प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और ऐसे ही इस वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू एंड बाय बाय।